Hello everyone, welcome to my YouTube channel Civil Concept. Today I am going to solve some numericals based on the chapter hydraulic coefficients. So let's begin our class. So here is our first questions. A jet of water is issued from 3 cm diameter sharp edged orifice under a constant head of 3 meter. Vertical and horizontal coordinates of point on the jet measured from the vena contracta are 50 cm and 220 cm respectively. Calculate CV, that is coefficient of velocity, CD, that is coefficient of discharge. If the CC, that is coefficient of contraction, is 0.62. Okay. Suppose this is the container and it is filled with water, and from this orifice the water is coming out in the form of jet. And suppose here it is vena contracta and this is the diameter of the orifice and it is given as 3 cm. In meter it will be 0.03 meter and a constant head of the water is given. From the center of the orifice it is h, and its value is 3 meter. Suppose here is the point, any point, and from vena contracta vertical and horizontal coordinates of the points are given. So this is horizontal coordinates, that is x, and ye kitna diya hua hai, horizontal ki agar baat kare 220 cm diya hai 2.2 meter, convert it into the meter. And this is vertical coordinates aur iska value diya hua hai 50 cm, that is 0.5 meter. So the data given are, that is diameter of orifice 3 cm, that is 0.03 meter. Constant head is given, h ki value di hui hai 3 meter. और वर्टिकल कंपोनेंट, वर्टिकल कोऑर्डिनेट्स का वैल्यू दिया है 50 सेंटीमीटर 0.5 मीटर, एंड हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेट्स की वैल्यू दी हुई है 220 सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा 2.2 मीटर. और कोएफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन का वैल्यू दिया हुआ है 0.62. निकालना क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी एंड कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज. सो फ्रॉम द फॉर्मूला वी नो कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी क्या हो जाएगा, रूट ओवर एक्स स्क्वायर बाय 4 इंटू वाई इंटू एच. तो एक्स का वैल्यू गिवन है, वाई का वैल्यू गिवन है, एच का वैल्यू गिवन है, तो यहां से हम कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी का वैल्यू इजिली कैलकुलेट कर सकते हैं. डेट इज एक्स स्क्वायर 2.2 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4 इंटू वाई, डेट इज 0.5 इंटू एच, डेट इज 3 meter. We will solve it. 2.2 square divided by 4 divided by 0.5 divided by 3, we will get the value of 0.807. And after solving it, we get the value of 0.898. So coefficient of velocity ka value nikal kar aaya 0.898. Ab coefficient of discharge nikalna hai. To coefficient of discharge, coefficient of contraction and coefficient of velocity ka relation hame pata hai. To coefficient of discharge equal to kya hota hai, coefficient of contraction into coefficient of velocity. तो कोफिशियंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन का वैल्यू हमको दिया हुआ है 0.62, और कोफिशियंट ऑफ वेलोसिटी का वैल्यू हमने कैलकुलेट किया 0.898. सॉल्व कर लेते हैं. इसका वैल्यू आएगा 0.556. सो दिस इज द वैल्यू ऑफ द कोफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज. सो दिस इज आवर सेकंड क्वेश्चन. व्हाट इट सेज, a 60 mm diameter orifice is discharging water under a head of
12 meter. Calculate the actual discharge in liter per second and actual velocity of the jet. Exceeded risk coefficient of discharge की value दी हुई है 0.6 और coefficient of velocity की value दी हुई है 0.9. So suppose this is our container. And this is orifice, water is coming out in the form of jet. Diameter of the orifice given हमको D is equal to 60 mm दिया हुआ है. इसको मीटर में कन्वर्ट करना है तो 1000 से डिवाइड करेंगे और वैल्यू आ जाएगी 0.06 meter. और वाटर हेड फ्रॉम द सेंटर ऑफ द ऑरिफिस हमको दिया है. दिस इज एच. एच की वैल्यू गिवन है 12 meter. डायमीटर ऑफ द ऑरिफिस है 60 mm, दैट इज 0.06 meter. हेड का वैल्यू हमको गिवन है 12 meter और कोफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज गिवन है 0.6. कोफिशियंट ऑफ वेलोसिटी भी गिवन है 0.9. निकालना कितना क्या है हमको, एक्चुअल डिस्चार्ज यानी कि क्यू एक्चुअल की वैल्यू हमको निकालनी है और एक्चुअल वेलोसिटी भी हमको निकालना है. याद रखे क्यू एक्चुअल का वैल्यू जो भी आएगा उसको हमको कन्वर्ट करना है लीटर पर सेकंड में. एज वी नो कोफिशियंट ऑफ वेलोसिटी क्या होता है, इट इज द रेशियो ऑफ एक्चुअल वेलोसिटी टू द थियोरेटिकल वेलोसिटी. हमें निकालना है एक्चुअल वेलोसिटी लेकिन थियोरेटिकल वेलोसिटी की वैल्यू गिवन नहीं है. तो एज वी नो थियोरेटिकल वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है रूट ओवर 2gh. इसे कैलकुलेट कर लेते हैं 2 × 9.81 × 12. तो इसका वैल्यू यहां से निकल कर आता है 15.34 meter per second. और सीवी का वैल्यू हमको गिवन है डेट इज 0.9. वी एक्चुअल हमको कैलकुलेट करना है. थियोरेटिकल वेलोसिटी की वैल्यू कैलकुलेट करके लाया मैंने 15.34. सो वी एक्चुअल हो जाएगा 0.9 × 15.34. तो इसका वैल्यू कैलकुलेट करने पर आया 13.80 meter per second. सो हमने एक्चुअल वेलोसिटी का वैल्यू आप लोगों ने कैलकुलेट कर लिया. अब हमें निकालना है कि व्हाट इज एक्चुअल डिस्चार्ज. तो एक्चुअल डिस्चार्ज निकालने के लिए अगर आपको कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज को अगर थियोरेटिकल डिस्चार्ज से अगर हम मल्टीप्लाई कर दें तो एक्चुअल डिस्चार्ज निकल जाएगा. तो सीडी इंटू थियोरेटिकल डिस्चार्ज हम कैसे निकालते हैं, थियोरेटिकल एरिया इंटू थियोरेटिकल वेलोसिटी. यहां पर ध्यान दें कि सीडी का जो वैल्यू वो हमको गिवन है. थियोरेटिकल एरिया क्या हो जाता है, जो ऑरिफिस का एरिया निकलेगा, क्रॉस सेक्शनल एरिया जो हमको ऑरिफिस का निकलेगा वो हमारा थियोरेटिकल एरिया होता है. और थियोरेटिकल वेलोसिटी हम लोग ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं. सो वैल्यू पुट करेंगे सीडी डेट इज 0.9, थियोरेटिकल एरिया डेट इज एरिया ऑफ द ऑरिफिस पाई बाय 4 इंटू डायमीटर का स्क्वायर. डायमीटर किसका, ऑरिफिस का, 0.06 स्क्वायर. और थियोरेटिकल वेलोसिटी डेट इज 15.34. इसको कैलकुलेट कर लेते हैं 0.9 × π × 0.06² × 15.34 / 4. सॉरी यहां पर सीडी का वैल्यू 0.6 गिवन है तो इसको करेक्ट कर लेते हैं. तो 0.6 × π × 0.06² × 15.34 / 4. तो वैल्यू आएगा 0.026 एंड यूनिट होगा मीटर क्यूब पर सेकंड. लेकिन हमने अपने को चाहिए लीटर पर सेकंड में. तो इसको कन्वर्ट करने के लिए 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे 0.026 × 1000. तो ये हो जाएगा लीटर पर सेकंड में. सो वैल्यू विल बी, एक्चुअल डिस्चार्ज विल बी
26 liter per second. So this will be our answer. So this is our third question. What it says, from a 25 mm diameter orifice, jet of water falls 32 cm away and 3 cm down from vena contracta. यहाँ पे 32 cm away, it means यहाँ पर horizontal coordinate के value दिया हुआ 32 cm and 3 cm down means ये vertical coordinate के value दिया, यानी y की value दी हुई है. Calculate CC, that is coefficient of contraction, coefficient of discharge and coefficient of velocity. If head of water is 1 meter, yani ki head of the water hamko given hai kahan se, orifice ka center se top of the level of the water ka tak. And discharge ka value hamko given hai 1.4 liter per second. Yahan par ye jo discharge given hai, that is actual discharge. Suppose this is our container and here is the orifice. And water is coming out from the orifice. Water, यहाँ पर water fill up है. Water का head हमको given है. Orifice के center से free surface of water के बीच का distance यहाँ पर constant head की value given है. H का value है 1 meter. और यहाँ पर हमको बोला है कि वेना कॉन्ट्रैक्टर से 32 सेंटीमीटर अवे. सपोज दिस इज आवर वेना कॉन्ट्रैक्टर. तो यहाँ पर इस पॉइंट की अगर हम बात करें तो ये एक्स कोऑर्डिनेट वैल्यू देगा और यहाँ पर है ये वाई कोऑर्डिनेट हो गया. तो एक्स कोऑर्डिनेट का वैल्यू हमको गिवन है 32 सेंटीमीटर, कन्वर्ट कर लेते हैं मीटर में, दैट इज 0.32 मीटर. और वाई का वैल्यू भी हमको गिवन है, दैट इज 3 सेंटीमीटर. और इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हो जाएगा 0.03 मीटर. और क्या गिवन है, एक्चुअल डिस्चार्ज का वैल्यू हमको गिवन है, एक्चुअल डिस्चार्ज है 1.4 लीटर पर सेकेंड. निकालना क्या क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन, कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज एंड कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी. इन सब की वैल्यू क्या होगी इसे कैलकुलेट करना है. सबसे पहले अगर हम बात करें कोफिशियंट ऑफ थियोरेटिकल डिस्चार्ज का, क्योंकि एक्चुअल डिस्चार्ज हमको गिवन है, थियोरेटिकल डिस्चार्ज निकाल लेंगे. तो एक्चुअल डिस्चार्ज और थियोरेटिकल डिस्चार्ज के रेशियो को हम कहते हैं कोफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज. तो थियोरेटिकल डिस्चार्ज हो जाता है थियोरेटिकल एरिया इंटू थियोरेटिकल वेलोसिटी. थियोरेटिकल एरिया मतलब ऑरिफिस का एरिया, क्रॉस सेक्शनल एरिया, ये हो जाएगा पाई बाय 4 इंटू ऑरिफिस के डायमीटर का स्क्वायर. और हम जानते हैं थियोरेटिकल वेलोसिटी की वैल्यू क्या होती है, फॉर्मूला क्या होता है, रूट ओवर 2gh. वैल्यू पुट करते हैं, पाई बाय 4 डायमीटर गिवन है, यहाँ पर डायमीटर का वैल्यू गिवन है 25 mm है. इसको कन्वर्ट कर लेते हैं मीटर में तो दिस विल 0.025 मीटर. तो ये हो जाएगा 0.025 स्क्वायर इंटू रूट ओवर 2 इंटू 9.81 इंटू एच का वैल्यू 1 है. इसे सॉल्व कर लेते हैं. इंटू 0.025 स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4. तो इसका वैल्यू कैलकुलेट करने पर आता है 2.174 इंटू 10^-3. यूनिट क्या हो जाएगा, मीटर क्यू पर सेकंड, क्योंकि हमने सारे को ऐसा यूनिट में कन्वर्ट कर लिया था. तो इसको लीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू हो जाएगा 2.174 लीटर पर सेकंड. अब हम यहां से कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज निकाल लेंगे. इट इज द रेशियो ऑफ एक्चुअल डिस्चार्ज डिवाइडेड बाय थियोरेटिकल डिस्चार्ज. एक्चुअल डिस्चार्ज का वैल्यू गिवन है 1.4 लीटर पर सेकंड और थियोरेटिकल डिस्चार्ज का वैल्यू अपने ने कैलकुलेट किया 2.174. इसे कैलकुलेट कर लेते हैं, 1.4 डिवाइडेड बाय 2.174 वैल्यू आएगा 0.643. तो कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज का वैल्यू कैलकुलेट किए 0.643. अब कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी हमने कैलकुलेट कर लेते हैं. तो कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी का वैल्यू क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला होता है एक्स स्क्वायर अपॉन 4 इंटू वाई इंटू एच. तो यहां से हम एक्स स्क्वायर का वैल्यू पुट करेंगे, डेट इज 0.32 का स्क्वायर
डिवाइडेड बाय 4 इंटू वाई, वाई का वैल्यू गिवन है 0.03 इंटू एच, डेट इज 1. इसको सॉल्व कर लेते हैं, 0.32 स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4 डिवाइडेड बाय 0.03 स्क्वायर रूट हो जाएगा. तो सीवी का वैल्यू कैलकुलेट करने पर आता है 0.923. अब हम बात करते हैं कि कॉफिशियंट ऑफ वेलोसिटी हमने कैलकुलेट कर लिया, कॉफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज कैलकुलेट कर लिया, अब हमको कॉफिशियंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन निकालना है. तो वी नो फ्रॉम द फॉर्मूला रिलेशनशिप क्या होता है, कॉफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज इज इक्वल टू कॉफिशियंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन इंटू कॉफिशियंट ऑफ वेलोसिटी. कैलकुलेट कर लिया कॉफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज को, कॉफिशियंट ऑफ वेलोसिटी भी हमने कैलकुलेट कर लिया. तो इस रिलेशन से हम कॉफिशियंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन को इजिली कैलकुलेट कर सकते हैं, डेट इज सी डी अपॉन सी वी. तो सी डी का जो वैल्यू आपने कैलकुलेट किए थे 0.643 डिवाइडेड बाय सी वी, डेट इज 0.923. सॉल्व कर लेते हैं, 0.643 डिवाइडेड बाय 0.923. इसको सॉल्व करने पर इसकी वैल्यू आएगी 0.697. तो यहां से हमने कॉफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन का वैल्यू भी कैलकुलेट कर लिया 0.697. So this is our fourth question. What it says, find discharge through sharp edged orifice having diameter 30 mm with 5 meter constant head. Take CD, it is coefficient of discharge 0.62. So yahan par humko diameter aur orifice given hai, that is 30 mm. So isko convert kar lete hain hum meter mein, that is 1000 se divide karenge to ho jayega 0.03 meter. Okay. और हमको कॉफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज का वैल्यू गिवन है, डेट इज 0.62, और कांस्टेंट हेड डेट इज एच का वैल्यू हमको दिया हुआ 5 मीटर. और ये जो कांस्टेंट हेड है ये कहां से होता है, सपोज दिस इज आवर कंटेनर एंड वाटर यहाँ पे भरा हुआ है, दिस इज आवर ऑरिफिस, ये डायमीटर ऑफ द ऑरिफिस कितना दिया हुआ है 30 mm, और वाटर यहां से जेट के फॉर्म में बाहर निकलेगा. और ये जो ऑरिफिस के सेंटर से, ऑरिफिस के सेंटर से वाटर का जो यहाँ पर लेवल दिया है डेट इज एच, इसकी वैल्यू हमको दी मैंने 5 मीटर. तो हमको कैलकुलेट क्या करना है, हमको निकालना है क्यू एक्चुअल का वैल्यू. क्यू एक्चुअल का वैल्यू क्या होगा उसे कैलकुलेट करना है. तो सबसे पहले हम क्या थ्योरेटिकल डिस्चार्ज निकाल लेते हैं. तो थ्योरेटिकल डिस्चार्ज क्या हो जाएगा, थ्योरेटिकल एरिया और इनटू थ्योरेटिकल वेलोसिटी. तो थ्योरेटिकल एरिया क्या होता है, और जो ऑरिफिस का सर्कुल क्रॉस सेक्शन एरिया होगा वो होगा तो पाई बाय 4 इंटू डायमीटर ऑफ द ऑरिफिस का स्क्वायर इंटू थ्योरेटिकल वेलोसिटी का फॉर्मूला आपने जानते हैं रूट ओवर 2gh. तो वैल्यू पुट अप करते हैं, पाई बाय 4 इंटू ऑरिफिस का डायमीटर कितना है 0.03 का स्क्वायर इंटू रूट ओवर 2gh, दैट इज 2 इंटू 9.81 इंटू एच का वैल्यू 5. सो सॉल्व कर लेते हैं, पाई इंटू 0.03 स्क्वायर इंटू रूट ओवर 19.62 डिवाइड बाय 4. सॉरी, पाई इंटू 0.03 स्क्वायर इंटू रूट ओवर 19.62 इंटू 5 डिवाइड बाय 4. तो यहां से इसका वैल्यू कैलकुलेट करोगा आएगा, दैट इज 7.0 इंटू 10^-3 मीटर क्यूब पर सेकेंड. एज वी नो कॉफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज क्या होता है, एक्चुअल डिस्चार्ज और थ्योरेटिकल डिस्चार्ज के रेशियो को हम लोग कहते हैं कॉफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज. तो कॉफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज का वैल्यू गिवन है, थ्योरेटिकल डिस्चार्ज का वैल्यू कैलकुलेट कर लिए, तो यहां से एक्चुअल डिस्चार्ज निकल जाएगा. सो एक्चुअल डिस्चार्ज विल बी सी डी इंटू क्यू थ्योरेटिकल. तो सी डी का वैल्यू है 0.62 और थियोरेटिकल जो वेलोसिटी है, सॉरी डिस्चार्ज है 7.0 इंटू 10^-3. तो इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, तो इसको कैलकुलेट करने पर वैल्यू आएगा 4.34 इंटू 10^-3 मीटर क्यूब पर सेकेंड.
तो यहां से हमको क्यू एक्चुअल का जो वैल्यू है वो निकल कर आया 4.34 इंटू 10^-3 मीटर क्यू पर सेकेंड। अगर इसको हम लीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करें तो इसको 1000 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो वैल्यू हो जाएगा 4.34 लीटर पर सेकेंड। सो ये एक्चुअल डिस्चार्ज की वैल्यू निकल कर आया। So here is our fifth question. What it says, a jet of water issued from a 2 cm diameter sharp edged orifice and a constant head of 300 cm. Vertical and horizontal coordinates of the point on the jet measured from vena contractor are 40 cm and 200 cm respectively. If CC, that is coefficient of contraction, is 0.64, तो calculate क्या करना है, coefficient of discharge यानी CD का value calculate करना है, diameter of jet at the vena contractor यानी कि हमको एक तरह से एक्चुअल डायमीटर के वैल्यू कैलकुलेट करना है। थर्ड वन क्या है, एक्चुअल वेलोसिटी एट द वेना कॉन्ट्रैक्टर। तो सपोज दिस इज आवर कंटेनर दैट इज फिल्ड विथ वाटर एंड वाटर जेट इज कमिंग आउट फ्रॉम द ऑरिफिस। ओके, ऑरिफिस के सेंटर से वाटर लेवल कितना है, दैट इज हेड, एच का वैल्यू, कॉन्स्टेंट हेड का वैल्यू हमको दिया है 300 cm, कन्वर्ट करेंगे मीटर में हो जाएगा 3 मीटर। और यहां पे डायमीटर दिया है किसका, ऑरिफिस की डायमीटर गिवन है, ये ऑरिफिस का डायमीटर गिवन है 2 cm, कन्वर्ट करेंगे मीटर में डेट इज 0.02 मीटर। और वेना कॉन्ट्रैक्टर, सपोज दिस इज द लोकेशन ऑफ द वेना कॉन्ट्रैक्टर, तो सपोज इस सेक्शन पे ये वेना कॉन्ट्रैक्टर का लोकेशन है, तो इस वेना कॉन्ट्रैक्टर पर इस जेट का जो डायमीटर क्या होगा वो हमको कैलकुलेट करना है। ठीक है, और यहां पर मेरा वेलोसिटी कितना होगा, यानी कि वेलोसिटी एट द वेना कॉन्ट्रैक्टर यानी कि वी एक्चुअल की वैल्यू हमको कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि कोएफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन दैट इज एक्चुअल एरिया और थियोरेटिकल एरिया के रेशियो को हम लोग कोएफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। कोएफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन के वैल्यू गिवन है और एक्चुअल एरिया हम लोग कैलकुलेट करना है, उससे हम लोग निकाल लेंगे एक्चुअल डायमीटर डेट इज डायमीटर ऑफ द जेट एट द वेना कॉन्ट्रैक्टर। थ्योरेटिकल एरिया क्या हो जाएगा, जो ऑरिफिस का जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो। तो यहां से अगर हमको एक्चुअल एरिया कैलकुलेट करना है तो ये हो जाएगा सीसी डेट इज कोएफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन इनटू थ्योरेटिकल एरिया। तो कोएफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन के वैल्यू गिवन है 0.64, थ्योरेटिकल एरिया हो जाएगा π/4 इनटू ऑरिफिस के डायमीटर का स्क्वायर डेट इज 0.02 स्क्वायर। इसे कैलकुलेट कर लेते हैं, 0.64 × π × 0.02 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4। तो एक्चुअल एरिया का जो वैल्यू कैलकुलेट होकर आया 2.01 × 10^-4 मीटर स्क्वायर। तो ये एक्चुअल एरिया है, एक्चुअल एरिया का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, 5/4 × डायमीटर ऑफ द जेट एट द वेना कॉन्ट्रैक्टर का स्क्वायर। तो यहां से अगर हमको डीवी डेट इज डायमीटर ऑफ द जेट एट द वेना कॉन्ट्रैक्टर निकालना है तो क्या हो जाएगा, 4 × एक्चुअल एरिया डिवाइडेड बाय पाई रूट। तो यहां से सबका वैल्यू लिखते हैं, 4 × एक्चुअल एरिया का जो वैल्यू है 2.01 × 10^-4 डिवाइडेड बाय पाई द रूट इंटू 4 डिवाइडेड बाय पाई, इसका रूट करेंगे आंसर आएगा, इसकी वैल्यू निकल कर आएगा 0.016 मीटर। तो अगर हम इसको कन्वर्ट कर ले सेंटीमीटर में तो 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा 1.6 सेंटीमीटर। तो हमने डायमीटर ऑफ द जेट एट द वेना कॉन्ट्रैक्टर कैलकुलेट कर लिया। अब बात करते हैं यहां से हम देख सकते हैं कि वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेट्स भी हमको गिवन है। तो
वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल बिना कॉन्ट्रेक्टर से हमको सपोज करो ये कोई पॉइंट है, तो यहां से यहां तक का एक्स का जो वैल्यू है वो हमको गिवन है, डेट इज 200 सेंटीमीटर। कन्वर्ट करेंगे मीटर में तो हो जाएगा 2 मीटर। और ये वर्टिकल कंपोनेंट डेट इज वाई का वैल्यू हमको गिवन है, डेट इज 40 सेंटीमीटर। कन्वर्ट करेंगे तो हो जाएगा 0.4 मीटर। तो इस कोऑर्डिनेट्स की मदद से हम लोग कॉफिशियंट ऑफ वेलोसिटी निकाल सकते हैं, डेट इज एक्स स्क्वायर रूट ओवर 4yh। तो यहां से एक्स स्क्वायर का जो वैल्यू पुट करेंगे डेट इज 2 स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4 इंटू y, डेट इज 0.4, और h का वैल्यू है 3 मीटर अंडर रूट। तो यहां से हम cv का वैल्यू इजिली कैलकुलेट कर सकते हैं, डेट इज 4 डिवाइडेड बाय 4 डिवाइडेड बाय 0.4 डिवाइडेड बाय 3। तो इसका जो वैल्यू कैलकुलेट होकर आया कोफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी का 0.913। तो इस कोफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी की मदद से हम लोग एक्चुअल वेलोसिटी निकाल लेंगे, यानी कि वेलोसिटी एट द वेना कॉन्ट्रैक्टर। वो कैसे निकालेंगे, तो हमको पता है कि थियोरेटिकल जो वेलोसिटी है वो होता है रूट ओवर 2gh। तो इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, 2 × 9.81 × h का जो वैल्यू है डेट इज 3 मीटर। सॉल्व कर लेते हैं, 2 × 9.81 × 3, इसका रूट निकाल लेते हैं, इसका वैल्यू निकल कर आएगा 7.67 मीटर पर सेकेंड। अब इसके मदद से हम लोग एक्चुअल वेलोसिटी निकाल सकते हैं, क्यों, क्योंकि हम कोफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी पहले निकाल दी है, उसको थ्योरेटिकल वेलोसिटी से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्चुअल वेलोसिटी निकल जाएगा। और ये जो एक्चुअल वेलोसिटी है कहां पर निकलता है, वेना कॉन्ट्रैक्टर पर निकलता है। तो सीवी का जो वैल्यू कैलकुलेट किए थे 0.913 थ्योरेटिकल वेलोसिटी डेट इज 7.67। तो इसको कैलकुलेट करने पर एक्चुअल जो वेलोसिटी उसकी वैल्यू निकल कर आएगी 7.0 मीटर पर सेकेंड। तो ये जो एक्चुअल वेलोसिटी है ये वेलोसिटी एट द वेना कॉन्ट्रैक्टर है। अब हम निकाल लेते हैं कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज। हम लोगों ने डायमीटर ऑफ द जेट निकाल लिया, दिस इज डायमीटर ऑफ द जेट एट द वेना कॉन्ट्रैक्टर। एक्चुअल वेलोसिटी का वैल्यू कैलकुलेट कर लिए एट द वेना कॉन्ट्रैक्टर। अब हमको निकालना है कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज। तो हम रिलेशन जानते हैं, कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज इज इक्वल टू कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन इनटू कोफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी। तो कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन का वैल्यू ऑलरेडी गिवन है, डेट इज 0.64, और कोफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी अपने कैलकुलेट किया है 0.913। दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, 0.64 × 0.913 तो वैल्यू आएगा, सीडी का वैल्यू निकल कर आया 0.584। तो ये कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज। सो हियर इज आवर सिक्स्थ क्वेश्चंस। अ स्मॉल सर्कुलर ऑरिफिस हैविंग डायमीटर डी, कैपिटल डी, हैज कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन 0.64, यानी सीसी की वैल्यू गिवन है। इफ द डायमीटर ऑफ द जेट एट वेना कॉन्ट्रेक्टर इज स्मॉल डी, डिटरमाइन रेशियो स्मॉल डी बाय कैपिटल डी, यानी कि डायमीटर ऑफ द जेट एट द वेना कॉन्ट्रेक्टर एंड ऑरिफिस का डायमीटर का रेशियो निकालना है। ऑल्सो इफ कॉफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज ऑफ दिस ऑरिफिस 0.62 देन डिटरमाइन द कॉफिशियंट ऑफ वेलोसिटी। यानी सीसी और हमको कॉफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज गिवन है तो हमको सीवी का वैल्यू निकालना है। सबसे पहले देख लेते क्या गिवन क्वांटिटी है। सपोज दिस इज द इसमें इस कंट्री में वाटर फिल है और ये मेरा ऑरिफिस है और यहां से वाटर जेट के फॉर्म में बाहर निकलेगा। तो ये यहां पर जो ऑरिफिस है ऑरिफिस का डायमीटर हमको गिवन है कैपिटल डी, और सपोज यहां पर कहीं मेरा वेना कॉन्ट्रैक्टर है, ये सेक्शन ये क्या है वेना कॉन्ट्रैक्टर का सेक्शन है। तो यहां पर वेना कॉन्ट्रैक्टर पर हमको जेट का डायमीटर गिवन है डेट इज स्मॉल डी, क्लियर। तो हमको निकालना क्या है
डी बाय डी का रेशियो निकालना है, यानी स्मॉल डी बाय कैपिटल डी का रेशियो निकालना है, और गिवन है हमको कॉफिशियंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन डेट इज 0.64 और कॉफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज 0.62। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि कॉफिशियंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन को हमको पता है दैट इज एक्चुअल एरिया और थियोरेटिकल एरिया के रेशियो को हम लोग कहते हैं कॉफिशियंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन। तो एक्चुअल एरिया क्या हो जाएगा दैट इज क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ द जेट एट द वेना कॉन्ट्रैक्टर, और थियोरेटिकल एरिया क्या हो जाएगा क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ द ऑरिफिस, और कॉफिशियंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन का वैल्यू हमको गिवन है दैट इज 0.64 इज इक्वल टू हो जाएगा एक्चुअल एरिया, वी कैन राइट इट पाई बाय 4 इनटू डायमीटर ऑफ द जेट एट द वेना कॉन्ट्रैक्ट, और इसका वैल्यू हमको गिवन है दैट इज स्मॉल डी, स्मॉल डी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय पाई बाय 4 इनटू ऑरिफिस के डायमीटर का स्क्वायर दैट इज कैपिटल डी स्क्वायर। यहां से ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, इसकी वैल्यू निकल कर आएगा 0.64 इज इक्वल टू डी बाय डी का होल स्क्वायर। तो यहां से हम डी बाय डी का रेशियो निकाल लेंगे तो ये हो जाएगा 0.64 अंडर रूट। तो इसके वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं 0.64 तो वैल्यू निकल कर आएगा डी बाय स्मॉल डी बाय कैपिटल डी का जो रेशियो निकल कर आएगा 0.8। तो ये इस क्वेश्चन का पहला पार्ट सॉल्व हो गया। अब हमको निकालना क्या है कोफिशियंट ऑफ वेलोसिटी, कोफिशियंट ऑफ वेलोसिटी क्या हो जाएगा। तो हम जानते हैं रिलेशन कोफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज इज इक्वल टू होता है कोफिशियंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन इनटू कोफिशियंट ऑफ वेलोसिटी। इसका वैल्यू हमको गिवन है कोफिशियंट ऑफ डिस्चार्ज दैट इज 0.62 एंड कोफिशियंट ऑफ कॉन्ट्रेक्शन का वैल्यू भी हमको गिवन है 0.64। कोफिशियंट ऑफ वेलोसिटी निकल जाएगा दैट इज सीवी इज इक्वल टू हो जाएगा सीडी अपॉन सीसी, सीडी दैट इज 0.62 डिवाइडेड बाय 0.64। सॉल्व कर लेते हैं 0.62 डिवाइडेड बाय 0.64 तो आंसर विल बी 0.96। तो कोफिशियंट ऑफ वेलोसिटी का जो वैल्यू निकल कर आया 0.96। सो आज के क्लास में हमने कुछ न्यूमेरिकल्स किए जो हाइड्रोलिक कोफिशियंट्स के चैप्टर पे बेस्ड था। सो दैट्स इट फॉर टुडेज क्लास। थैंक यू।